ये वही पंजाब है जो कभी किसी की मदद करने से पीछे नहीं हटा। जब जब मुसीबत आई, पंजाब ने हमेशा साथ निभाया। चाहे सरहद की जंग हो या भूख की लड़ाई, पंजाब हमेशा सबसे आगे खड़ा रहा। और आज वही पंजाब दर्द में है। किसानों की फसलें डूब रही हैं, घर उजड़ रहे हैं, पशु मर रहे हैं, लेकिन पंजाब की हिम्मत को सलाम है। वो खुद ही बांध बना रहा है, खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है। फिर भी ये वही पंजाब है जिसने हमेशा दूसरों को सहारा दिया। आज हमारी दुआओं और हमारे साथ की उम्मीद कर रहा है। दुआ करो और पंजाब के साथ खड़े रहो।